I think that when we started, जब हमने शुरुआत की थी government schools को reform करने के लिए in 2015 में ना government was formed, and I often share this story wherever I go because we are talking about quality education. But when one looks at the state of government schools, be it in Delhi or across the country, हम actually education की बात करने से भी बहुत दूर हैं. I still remember the first time that I went into a government school. And the minute you enter the campus of the school, the first thing you would notice from the gate is the smell of the toilet. And toilets are dysfunctional, there is no running water, windows used to be broken, fans used to be broken, children would often be sitting on the floor. A lot of our schools run in two shifts. So in the morning shift you have a girls' school, and in the second shift you have a boys' school. The second shift schools run from approximately 1 p.m. to 6 p.m. But about 3 or 4 p.m., even reaching a point where we could start discussing learning outcomes took us over a period of a year where some of these basic things needed to be put into place. There are some parts of Delhi, especially in East and Northeast Delhi, where there were so many children in the classroom. The maximum number I still remember, there was 176 children in one classroom. Now with 176 children in one classroom, however good your teachers are, however well trained they are, however motivated they are, there is no way that a teacher can teach 176 children in a classroom. So when it came to where did we start, I think we started with issues which were not really education in that sense of the term. I think we started with ensuring that there was adequate infrastructure. So we increased the education budget to make sure that infrastructure could be expanded. So Delhi government ka kareeb 25% budgetary allocation happened to education. And process of building 8,000 new classrooms was started, new schools were started. One big project literally in the first year was actually getting schools clean to make sure that all schools are actually clean. I remember we ran this major Swachh School campaign where over a period of a few weeks all the schools were clean. Then we got our SMC members. And I think you have a full session here on community involvement, so I wouldn't go too much into that. SMC members inspected all 1,000 schools in a period of 1 week's time. And I think that really set the momentum going. Because until one can make sure that infrastructure is in place, until one can make sure that schools are clean, I don't think that anyone would even take schools very seriously as an education institution. Be it teachers, be it principals, be it students, so they look at these schools saaf hi nahi hai. So we are not expected to take this place seriously. And so actually that is where we started. And it was only once some of these things fell into place, did we even begin, as I said, in February 2015 is when we started some of these reforms. It's only about 1 year later that we began to look at this question of learning outcomes. Okay, I'll just quickly, you know, short, I'll tell you what I learned of this, the 5 bullet points, and then, you know, the panel can elaborate on them. How the education reform came about, because the first thing was the infrastructure, because schools, the buildings, kamre nahi the, chhate nahi thi, ya gandgi thi, ki wo saaf karna tha pehle, so that was one. Second was a lot of school teachers were involved in administrative work, and, you know, so much so that leaky roofs and broken tables, the repairing and all that was the teachers were doing, so therefore their focus on education was, you know, compromised. Then there were very few safai karamcharis in school. So these were the basic 3 top points, and then I'm sure you'll elaborate on the rest. Shashiti, I want to ask you ki, one hears this all the time in news ki policy and implementation theek mein hai. If one is to assume that you believe in, you know, humanity being good, people are good, whether it is X party in power or Y party in power, and that should apply to the bureaucrats as well. What changed that now one hears a lot about, in fact, Hindustan Times in 2 pages of the Delhi education reform, another complimentary piece, which is not usual for the Aam Aadmi Party. But as a bureaucrat, can you tell me how does, because I'm sure even earlier people wanted good things to happen for our kids, it's not like they wanted kids to have horrible lives. What changed? What is the synergy that forms? Very good morning to everybody. Fully agree with what Atishi ma'am told us, that previously the problems which we were feeling in our schools, when
these problems are being heard and actually policies are made immediately, how to help our principals, how to help our system. The problem may be very minor. कि स्कूल में सफाई नहीं है, देखने में लगता है कि अगर स्वीपर दिए थे तो सफाई क्यों नहीं थी. प्रॉब्लम छोटी दिखती थी लेकिन बड़ी थी कि अगर प्रिंसिपल सुबह आके सफाई ही देखने लग जाता है तो उसका काम जो उसको एजुकेशन का स्टार्ट करना था, जो उसको बच्चों को एड्रेस करना था, जो बच्चों को उसको असेंबली में मॉरल एजुकेशन देनी थी, तो वो कौन करता उसकी जगह. तो इमीडिएटली कहने की बात है, कहने को तो कहा गया लेकिन हमने जब कहा और सुना गया तो प्रॉब्लम तभी दिखाई दिया कि सॉल्व हुई. दैट वी प्रोवाइडेड असिस्टेंट मैनेजर्स इन द स्कूल कि बिल्डिंग की देखरेख के लिए अगर हम कोई दूसरा बंदा दे भी देते हैं जो एजुकेशन का नहीं है तो एटलीस्ट हमारे एजुकेशनिस्ट और टीचर्स एटलीस्ट एजुकेशन को तो देखेंगे. तो कहीं ना कहीं हमें शुरू करना ही था. सिक्योरिटी की प्रॉब्लम हमें बहुत ज्यादा लग रही थी कि ठीक है हमारे पास थे चौकीदार. चौकीदार थे बिल्डिंग के लिए थे. हम सोचते थे बिल्डिंग की हमें चौकीदारी करानी है लेकिन हमें तो बच्चों की भी तो चौकीदारी चाहिए थी. हमें बच्चों की सेफ्टी का भी उतना ही ध्यान रखना था. तो हमें पूरा टाइम स्कूल के अंदर भी सिक्योरिटी गार्ड चाहिए थे, गेट पर भी सिक्योरिटी गार्ड चाहिए थे. ऐसा नहीं था कि सिर्फ रात को बिल्डिंग को ही हमें संभालना था. तो इसलिए हमें फिर सिक्योरिटी गार्ड्स का जब हमने प्राइवेटाइजेशन किया था, हमने आउटसोर्सिंग किया कि हमें और ज्यादा चाहिए, अगर चार मांगे तो चार देंगे, छह मांगे तो छह देंगे. तो जब हमें सुना गया और हमारी साथ के साथ ही हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व भी किया गया तो एक एनर्जी इंक्रीज, एनर्जी लेवल इंक्रीज ही होना था, एक बूस्टअप हो गया हर सिस्टम का, हर आदमी कि हाँ स्कूलों में जो हमारा काम है हमें भी अच्छी तरह करना है. और जो हमारी जरूरतें पूरी इमीडिएटली होने लग गई उससे एक एनर्जी में इंक्रीज आया कि हमें स्कूलों को हम अच्छा कर रहे हैं. जी आई वांट टू इंटरप्ट यू लेकिन कैरी ऑन. 9 करोड़ था पहले शायद बजट आउटले और इट वेंट अप टू हाउ मच अनुराग यू हैव टोल्ड मी 100 टीचर ट्रेनिंग. सो व्हेन यू से दैट यू इंक्रीज द बजट वो पैसा आया कहां से? द गवर्नमेंट डिडंट प्रिंट मनी. आई मीन आई जस्ट डोंट अंडरस्टैंड एज अ ले. सो द प्लानिंग डिपार्टमेंट वी थॉट कि एजुकेशन ही सबसे इम्पोर्टेंट है जो कि हमारी देश को सुधार सकता है. एजुकेशन को जब इम्पोर्टेंस इतनी मिलेगी, या शिक्षा हमारी इन्वेस्टमेंट है कि हम बच्चों में लगा रहे हैं, बच्चों को ही हम बनाना चाह रहे हैं. जब इतनी इम्पोर्टेंस मिली हमें, हमें भी लगा कि एक सिस्टम को बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंस दी जा रही है. यही ट्रेनिंग का पहले कुछ और ही इवन वेन्यूज को भी आप देखें, ट्रेनिंग के वेन्यूज कंफर्टेबल नहीं थे. हम टीचर्स की 6 घंटे ट्रेनिंग कराते थे, दे आर नॉट सिटिंग कंफर्टेबली. हाउ कैन वी इमेजिन दैट टीचर इज लर्निंग या टीचर इज एंजॉयिंग या टीचर इज डूइंग व्हाटएवर ही हैज टू डू. जब हमने उन्हें कंफर्टेबल वेन्यूज दिए तो इन वेन्यूज को कंफर्टेबल बनाने के लिए नेचुरली सरकार को ही खर्च करना था. इवन हमारे अपने स्कूल के क्लासरूम से हमने बेटर किए हैं बहुत ज्यादा. जैसे मैम कह रही है 176 तक किसी टाइम पे रेशो था, इट मे नॉट बी इन ऑल स्कूल्स, इट मे बी सम एक्सेप्शनल एरियाज देयर, जेडे क्लस्टर और ओवर क्राउडेड ओवर पॉपुलेटेड एरियाज है, इट मे बी देयर. लेकिन एक कोशिश की शुरुआत की है हमने एक साल में या दो सालों में कि हमने अगर इतने रूम्स बनाए हैं, 8000 रूम बनाए हैं, तो इट मीन्स हमारे उतने बच्चे ही 8000 रूम्स के हम इमेजिन कर रहे हैं कि हमने कितने स्कूल बनाया, 200 स्कूल बनाए हैं और उसके अलावा नई बिल्डिंग्स बनी है. तो पहला हमारा स्टेप यही रहा था कि हम एक कंफर्ट का लेवल इंक्रीज करते हैं, एक एम्बियंस बेटर करते हैं कि गवर्नमेंट स्कूल के अंदर जाकर भी, अभी भी कई स्कूल ऐसे हैं जहां जाकर एक बार लगता है वही गवर्नमेंट स्कूल है. दे हैव इंप्रूव्ड, यू आर सिटिंग हियर, आई थिंक इट इज आल्सो अ गवर्नमेंट स्कूल. तो ऐसे ही हमारे बहुत स्कूल हैं जो हमने मतलब अगर हमने अपनी सोच ही बदल दी है कि हमने अपनी तरफ से सब कुछ देना है तो चाहिए हमारे शिक्षार्थियों को, हमारे विद्यार्थियों को और सिस्टम को. थैंक यू. शैलेंद्र, यू एज एन एडवाइजर, यू आर नाइदर लाइक अ रियल इन द सेंस फ्रॉम द ब्यूरोक्रेसी और an elected representative, and I know international agencies like Save the Children all often work with on-ground agencies so that they implement their work better. Now, इतने लोग यहाँ पर आए हुए हैं कि अगर ऐसा मॉडल कहीं और replicate करना हो, ये जो synergy बनी है, from your observation, your involvement, what will it take to make that replicable across the country? एक cliché बड़े समय से सुनते थे. एजुकेशन में अगर कुछ होना है, बहुत सालों से मेरी लेट 90s से
what is missing is a political will. और वो political will होती क्या है, दिखती कैसी है, इससे बहुत ज़्यादा clarity नहीं थी. वो political will होती क्या है और दिखती क्या है वो यहाँ दिखाई दे रही है. इस political will की वजह से बहुत सारा transformation जो है वो आज दिखाई पड़ रहा है. And I don't have an answer कि इसको इसी form में कैसे replicate किया जा सकता है, because I don't know how many education ministers would be there in the country or कहीं भी विवाह जिन्होंने खुद स्वयं अपने स्कूल जितने उन्होंने विजिट करे हुए हैं would be much more than generally the education officers themselves. So that's the kind of investment which is required to make a transformation. देखिए incremental changes तो किसी भी चीज से हो सकते हैं. Resources की बात आतिशी कह रही है, 25% बजट कर दिया गया. यू कंपनी ये तो हम 2002 से देख रहे हैं सर्व शिक्षा अभियान की. यू पुट इन द रिसोर्सेज यू क्रिएट सम, उसमें कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है वो. बट ट्रांसफॉर्मेशनल चेंज तब आता है जब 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 एवरीबॉडी कम्स टुगेदर एंड इन्वेस्ट इज अ विजन टू डू दैट. फॉर एग्जाम्पल एक बात जो आतिशी का ये था कि स्कूल में घुसते ही गेट से ही वो यूरिनल की स्मेल जो है वो दिखाई सुना मतलब कि महसूस की जा सकती है. दैट वाज अ काइंड ऑफ सिचुएशन. बट जो हमारा सारा फोकस अगर आप ध्यान से देखें स्कूल एजुकेशन में तो क्या था, स्कूल के गेट से हम शुरू होते थे और क्लासरूम की दहलीज पर आकर के रुक जाते थे. क्लासरूम के अंदर क्या होना है इसके बारे में बहुत ज्यादा चर्चा नहीं. बट यहाँ जो चीज हुआ वो ये था कि वेरी क्विकली ऑल दिस इंफ्रास्ट्रक्चर और द चेंजेस दैट वी वर टॉकिंग अबाउट वाज लिंक्ड टू चेंजिंग द एटीट्यूड ऑफ द पीपल हु आर रियल स्टेक होल्डर हाउ दे आर गोइंग टू टेक देयर स्कूल. तो ये बहुत सारी छोटी छोटी चीजें जो इसके साथ में हुई है, फोकसिंग ऑन टीचर ट्रेनिंग, फोकसिंग ऑन चिल्ड्रंस लर्निंग, स्टार्टिंग फ्रॉम वेयर वी आर राइट नाउ, टेकिंग अ वेरी रियलिस्टिक एस्टिमेट कि हमारे बच्चे अभी कहाँ पे हैं, व्हाट इज इट दैट इज मिसिंग, एंड देन कमिंग अप विद स्पेसिफिक इंटरवेंशंस टू एड्रेस ऑल दोस थिंग्स. आई थिंक द कॉम्बिनेशन ऑफ एवरीथिंग हैज क्रिएटेड अ सिचुएशन वेयर वी आर नाउ टॉकिंग अबाउट सम ट्रांसफॉर्मेशनल चेंज इज एक्चुअली विजिबल एंड वी आर ऑन द कोर्स टू डू दैट. थैंक्स. बिफोर आई कम बैक टू आतिशी, या आई मस्ट कॉम्प्लीमेंट यू नो whoever is responsible for the infrastructure that one has. And I'll tell you honestly, when I was sitting here, you know, I run a media organization, and time to time we event karne hote hain, we debate, so we come on here to do peer review. So main yahan aaya, main debate mein bhi sun raha tha, maine is cheez se dekha tha, acha yahan par agar karna hai main ye rent kitna charge karenge for infrastructure, and that's the quality of infrastructure. So I think that was I was really impressed, because you need, you know, small auditoriums to do news events. Atishi, I want to come back to, you know, you come up with a plan that you're a highly educated person with Rhodes scholarship and one more, I forget what it's called, what's it called? now you say, well, this is my wish list. Where were the resources made available from? Like you have plans that we should do infrastructure, we need, you know, administrative officers. Where did the resources come from, and did you have to fight for them? I mean, how much of a struggle is it to get those resources available? Actually, the struggle was not to get the resources. The struggle was to get the system functional. So, for example, in terms of resources, let's say, अभी आप पूछ रहे थे कि ये 25% budget आया कहाँ से? So, वो तो देखिए सरकारों के पास पैसे की कोई कमी नहीं होती है. The money is getting spent on something or the other. The question is कि what is the priority of the government? So it's not as if कि जब हम पहले साल में आए थे, तो I think the दिल्ली का overall budget size was around 40,000 crores. उससे पिछले साल भी उतना ही था. उससे पहले allocation education को करीब 5,000 crores हो रहा था, and our government came and doubled that to about 10,000 crores. So that is a question of priorities. So it's not as if that governments did not have the money or were not spending the money. The question is, what is it that the government chose to prioritize? And our government chose to prioritize education as its highest priority, because we see that as an investment in the future of the city and the country. So getting the resources in place was not the real challenge.
real challenge was getting the system functional. Because hota hi hai, aur ye sirf hamare education department ki ya Delhi sarkar ki baat nahi hai. Pure sarkari system mein agar aap dekhiye across the country ek inertia hai. And maine kai baar ye sochti hu ki hum kisi aur ko kya dosh dein, but agar main teacher hoti sarkari school और अगर मैं साल दर साल में स्कूल जाऊं कि नहीं जाऊं, मैं पढ़ाऊं कि नहीं पढ़ाऊं, फिर भी अगर मुझे सैलरी मिल जाती है ना, तो वो टाइम हम भी ऐसे हो जाते हैं. बिकॉज अगर सिस्टम में कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, एंड ये सिर्फ दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स या सिर्फ एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात नहीं है, ये हमारे ओवरऑल गवर्नमेंट स्कूल सिस्टम, एक ओवरऑल गवर्नमेंट सिस्टम की प्रॉब्लम है. दूसरी चीज जो हो गई है, अगर आप देखिए गवर्नमेंट सिस्टम से, कि जो पब्लिक सर्विस यूज कर रहे हैं, चाहे गवर्नमेंट स्कूल्स हो, चाहे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हो, पीडीएस सिस्टम वगैरह हो, अब द लोएस्ट सेक्शंस ऑफ सोसाइटी आर यूजर्स ऑफ दोस सर्विसेज. हमारे स्कूल में कौन से बच्चे आ रहे हैं जो शायद जो पेरेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते हैं अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेजना, वो सरकारी स्कूल में भेज रहे हैं. गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में कौन लोग जा रहे हैं? ऐसे लोग आते हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स नर्सिंग होम्स को अफोर्ड नहीं कर सकते. तो उन लोगों की वैसे भी सिस्टम में कोई वॉइस नहीं रही है कि अगर सिस्टम ठीक से नहीं चल रहा तो कोई उनकी बात सुन नहीं रहा है. तो इसलिए ओवरऑल सिस्टम में इनर्शिया बहुत था. दिस इज नॉट टू से कि बहुत सारे टैलेंटेड लोग इस सिस्टम में नहीं है. मतलब अगर देखिए, वंस वी गॉट दिस सिस्टम अप एंड रनिंग एंड फंक्शन, इट इज द सेम टीचर्स, इट इज द सेम ऑफिसर्स, इट इज द सेम प्रिंसिपल्स. मतलब हम कोई नए लोग तो लेके आए नहीं है. But just given the right atmosphere and culture, I think a lot of people who are not getting an opportunity to flower and to perform well began to do so. And I think that is really what changed. And jaise bhi Shashi ji was talking about comfortable teacher trainees, and yahan pe hamare kai teachers bhi baithe hain. So shuru mein, I think first year mein, once the government started pushing on improving schools, shuru mein used to face a lot of resistance from teachers also. As far as I remember, the biggest turning point that we had with our teachers was actually this teacher training. And in the summer of 2016, जब हमारी teacher training होती थी, तो उससे पहले होता क्या था कि सरकार का एक government of India का एक norm होता था कि 100 रुपए per teacher per day का खर्चा होता था for the teacher training. अब जब आप सारा उसमें से हिसाब किताब लगा लो कि वो कोई resource person को भी आप खर्चा दोगे, आप कुछ teaching learning material भी बनाओगे, so teacher training हमारे classrooms में होती थी. Teachers would sit on extremely uncomfortable desks that were designed for 12-13 year olds. And kyunki ab 25 rupaye bachte the sab cheez ke baad khane ke liye, aur 25 rupaye mein Delhi mein koi khana nahi aata, to teachers 25 rupaye cash pakade the ki bhai aap se khana khaiye. Isse zyada indignified kisi teacher ke liye kuch ho nahi sakta. So once we started, we felt that there needs to be greater respect and dignity for the teachers. So in the summer of 2016, when we did the teacher training, we increased the amount of money spent on it. हमने चार center schools को center बनाया teacher training के लिए, और सारे classrooms में, क्योंकि तब सारे classrooms इतने अच्छे नहीं थे जैसे ये school है, हमने सारे classrooms में वो शादी वाला green carpet होता है ना, वो लगवा दिया, और tent house से शादी वाले tables hire करी, उसमें white table cloth लगाया, proper कुर्सियाँ hire करी, उससे सभी like chairs like this. Every teacher had a bottle of Bisleri on their table, they had a notepad, they had a pen. And I think for the first time, teachers began to feel that they were being respected. And in my mind, I think that teacher training in very, if you think about it, this is not anything that you would study in education policy. Okay, what is it that you require to turn around a school or an institution? But I think that the biggest breakthrough we had for teachers also was that one show of respect. That the teachers said that the government and the system was giving them some respect. And it's only when the government gives respect to the teachers, when the teachers start giving their respect to the students or their students they're working with. Right, thank you. Actually, this reminds me of years ago, I made a documentary film in Banaras, Rajasthan. Rajendra Singh Ji, who is called the Waterman of India, he had a lot of villagers to motivate kiya tha ki wo चौकास या चेक डैम्स वगैरह बनाए, और बिना उनको सैलरी नहीं मिलती थी, मतलब वो अपने लिए करते थे. एंड द मेन मोटिवेशन वाज वो उनको डिग्निटी देते थे, इवनिंग में पगड़ी पहनाते थे जिन्होंने सबसे ज्यादा श्रमदान किया था. सो आई थिंक दैट इज अ ह्यूज मोटिवेटर टू इन्फ्लुएंस पीपल. शशि जी, वी हैव सीन ऑल दैट हैज टर्नड राइट एंड व्हाट हैज वर्क्ड.
you know, could you shed light on what are still the challenges to overcome and where, you know, the system is still not able to cope? Because, you know, this gathering may be able to give us some ideas of how to deal with that. We are already on the road, progressing. We have started it. After the infrastructure, again we felt the teachers are given the other non-teaching works. When they were given, so a lot of time of their teaching we were consuming in other duties, standing for the census duty and the ministerial work. स्कूल में टेबल भी बनाने हैं, ये भी करना है, तो उसके लिए भी जब हमारे पास स्टाफ नहीं था तो उसके लिए भी हमने एक उनको कॉन्ट्रैक्ट पे वी आर प्रोवाइडेड दैट यू कैन हायर समवन फ्रॉम कॉन्ट्रैक्ट एंड ऑल अदर ड्यूटीज वर बाय अवर पॉलिसी मेकर्स कि हम उनकी कहीं ड्यूटी न लगाएंगे एक्सेप्ट इलेक्शन विच इज आई थिंक इट इज अ पार्ट ऑफ सम जो या उसके अलावा नहीं. तो इससे भी टीचर्स को बहुत रिलीफ मिला. इट्स नॉट की रिलीफ फॉर देयर फिजिकल वर्क बट दे could spend this quality time with their children. So this was one of again booster for them. Then we thought of the infrastructure अब और better कर लिया है. Furniture बहुत अच्छा दिया हमने. बहुत पुराने वाले time वाले जो desk होते थे just dull and all that we provided a better furniture for them in the classrooms as well as in the staff rooms. छोटी छोटी चीजों से ही हमें लगा कि टीचर्स और हमारे बीच में टीचर्स के रिक्वायरमेंट को हमने सुना है और हमारे रिक्वायरमेंट्स को हमारी गवर्नमेंट ने सुना है. तो एटलीस्ट देयर वाज अ लिंक, देयर वाज अ कंप्लीशन ऑफ सर्किट, तभी उसमें चार्ज हुआ है, बैटरी हमारी हाई चार्ज हुई है एंड वी आर एबल टू नाउ जनरेट लाइट्स दिस टाइम. इसके अलावा देन वी थॉट ऑफ द एकेडमिक सर्वर से ही कि हम क्लासरूम तक रुक जाते थे, क्लासरूम के अंदर नहीं जाते थे. जब हमने क्लासरूम के अंदर भी सिचुएशन देखी, छांक के देखा कि कहीं पे हमारे ही कहीं ना कहीं वीक पॉइंट्स हैं कि पहले तो टीचर्स की शॉर्टेज है बहुत ज्यादा. तो टीचर्स की उस शॉर्टेज के लिए, क्योंकि अभी जब तक हम अपने परमानेंट टीचर्स ला पाए, एक टाइम गैप स्टॉप गैप अरेंजमेंट चाहिए, तो वी वेंट फॉर द गेस्ट टीचर्स एंड द कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स. तो गेस्ट टीचर्स का अदरवाइज होता था कि हर साल कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है तो उनको लगता था अकाउंटेबिलिटी नहीं है, मेरा तो इसी साल तक है तो ठीक है जितना भी टाइम स्पीकिंग ऑफ की मेरे को टाइम पास करना है. जब उनको थोड़ी सी एश्योरिटी मिल गई कि इट विल रिपीटेड, कि जब तक हमारा परमानेंट नहीं आता तो हमारा रिपीट होता आएगा, तो दे रिमेन इन एवरी ईयर के समर वेकेशन का, समर वेकेशन के बाद भी आएगा, तो दे आर कंटिन्यूइंग सिंस लास्ट 3-4 इयर्स विद अस. उससे एटलीस्ट उनकी भी थोड़ी सी स्टेबिलिटी आ गई थी कि हमें यहीं रह रहे हैं हम. और अभी स्टार्ट हुआ है हमारे पास जो अभी आगे चैलेंजेस हैं कि वी आर वेटिंग फॉर द परमानेंट टीचर्स आल्सो. हो सकता है इन्हीं गेस्ट टीचर्स में से भी जब ये ही लोग परमानेंट होके भी आएंगे देन अगेन देयर विल बी अ चेंज टू अ परमानेंट टीचर्स. तो आई थिंक अभी बहुत ही जल्दी टाइम में दिस ईयर वी आर गेटिंग, अभी हमने आई थिंक अराउंड 3000 प्रमोशन कर दिए हैं. तो इतने टीचर्स को जब प्रमोशन इमिडिएटली मिला है, नेचुरली दे हैव उनको लगा कि हमारा कुछ राइट अब हमें मिल गया, जो कि बहुत टाइम से थोड़ा स्टे चल रहा था ड्यू टू टेक्निकल रीजंस. एंड आल्सो जितनी सीट्स अब वैकेंट हुई हैं दे आर बीइंग फिल्ड अप बाय द डीएसएसबी. देन वी थॉट ऑफ कि हमारे कुछ टीचर्स में अगर कुछ कहीं ट्रेनिंग्स में हमें लगा कि अभी कुछ को और ज्यादा ट्रेनिंग की जरूरत है, कुछ हमारे पास बहुत अच्छे टीचर्स भी हैं, तो कहीं ना कहीं जहां भी हमें वीक पॉइंट थे देन वी थॉट ऑफ कि हमने मेंटर टीचर्स सेलेक्ट किए कि कहीं ना एक मेंटर टीचर लेके अगर 5-6 स्कूलों के उन टीचर्स को और इंस्टीगेट कर सकता है आगे और बूस्ट अप कर सकता है. उसके बाद हर स्कूल में सुपरविजन के लिए ओनली वन प्रिंसिपल इज नॉट सफिशिएंट. वी थॉट ऑफ कि टीचर्स को भी कोऑर्डिनेट करने के लिए, उनको डेवलपमेंट करने के लिए भी वेंट फॉर टीडीसी टीचर डेवलपमेंट कोऑर्डिनेटर्स. तो इस तरीके से अभी हम अपने सिस्टम के अंदर ही अपने ही रिसोर्सेज को यूज कर रहे हैं, हमने कहीं बाहर से नहीं लिया उन्हीं टीचर्स में से. अगर एक बेटर टीचर है हमारे पास अच्छा है जो और सबको भी मोटिवेट कर सकता है तो हम उसी की कैपेसिटी को यूज कर रहे हैं. अपने धीरे धीरे लग भी रहना है लेकिन हमारे साथ साथ हम हायर स्टडीज तो उसको उस टाइम फील होता है स्पोकन इंग्लिश का. तो स्पोकन इंग्लिश हैज बीन स्टार्टेड एंड वन ऑफ द लास्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट इज द हैप्पीनेस करिकुलम. कि जहाँ भी हमें लगता है कि बहुत छोटे बच्चे एंजॉय नहीं कर रहे हैं, एंजॉय भी करवाना है उनको,
कहीं तक भी सिर्फ हम सिर्फ नहीं नो डिटेंशन है तो पेरेंट को भी लग रहा था कुछ नहीं देना पड़े भी चल जाएगा, छोटा बच्चा है नहीं पढ़ने की जरूरत नहीं है, एटलीस्ट ही शुड एंजॉय, और उस एंजॉयमेंट में ही हमने उनकी लर्निंग करा दी, दे विल नॉट कम टू नो कि हम तो पढ़ भी रहे हैं और बल्कि हम उन्हें एंजॉय ही करा रहे हैं. तो हैप्पीनेस करिकुलम को टीचर भी एंजॉय कर रहा है, नॉट ओनली दैट स्टूडेंट इज एंजॉयिंग, टीचर को भी. जब हमने अभी ये पूरा ट्रेनिंग दिया है सब कुछ 3-3 दिन का, तो टीचर का भी थोड़ा सा उसके लिए पीरियड रिलैक्सेशन ही है, he himself is relaxing along with the children. I think Shashi ji has been very complimentary. उन्होंने कुछ challenges बताए नहीं हैं. She dodged the question like a bureaucrat. Two things I think still remain as challenges. I think ये जो teachers की shortage है, this is a question basically हमारा है पिछले 2-3 साल से, जैसा सब जानते हैं governance battle भी चल रहा है दिल्ली में. So उस governance battle की वजह से one of the things that has suffered is the recruitment of teachers. And finally एजुकेशन वही होती है जो क्लासरूम में टीचर और स्टूडेंट के बीच में होती है. तो अगर स्कूल में एक भी टीचर की कमी है तो वो स्टूडेंट्स की क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को अफेक्ट करने वाली है. सो आई थिंक दैट इज वन मेजर चैलेंज दैट वी स्टिल नीड अ शॉर्टेज. बट दिस द अदर सेकंड इशू इज अगेन दिल्ली का गवर्नेंस स्ट्रक्चर ऐसा है कि दिल्ली में जो प्राइमरी एजुकेशन है, बिग फाइव, अ मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स आर स्टडीइंग इन गवर्नमेंट स्कूल्स रादर देन म्युनिसिपल. Studying municipal schools. Grade 6 to 12 की education दिल्ली government schools में आती है. पर problem ये है कि आज के दिन में जो municipal schools हैं वो वैसे ही हालत में हैं जो 4 साल पहले जैसे दिल्ली government schools थे. So जो बच्चे 6th standard में दिल्ली government schools में आते हैं, if they do not reach their grade level, if 75% of them do not know how to read and write and cannot understand and comprehend their textbooks, grade 6 तक आते आते फिर इस लर्निंग गैप को ब्रिज करना बहुत मुश्किल हो जाता है. एंड आई थिंक दैट इज द बिगेस्ट चैलेंज दैट वी फेस. इस साल में हमने कोशिश करी है कि जो हमने मिशन बुनियाद का प्रोग्राम शुरू किया था टू इनकॉर्पोरेट द एनसीडीज एज अ पार्ट ऑफ दैट, बट आई थिंक टिल दैट इशू गेट्स रिजॉल्वड इट्स ऑलवेज वी आर फाइटिंग अ लूजिंग बैटल, बिकॉज बाय द टाइम द चाइल्ड इज इन ग्रेड 6 एंड देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट ही और शी हैज लर्न, तो आप 6 स्टैंडर्ड से क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इंप्रूव भी कर दें सो इट्स नेवर गोइंग टू बी इनफ. And just to give you an idea of how big a problem it is, big media covers, you know, a particular murder, a particular incident. There are 4.4 million children who go to school in Delhi, NCR, out of which I think over 20 are in government schools, so 22 lakhs. So that is the scale of how it impacts the entire society as a whole and how little actually attention time it is in mainstream media. Shiranji, I don't know if you were here when Manish was giving his speech in the morning. So that time he spoke a lot about